दोस्तों मैं शाहबाज आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं इलेक्ट्रिक पॉइंट में। और दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में एक आयरन बनाना सिखाऊंगा। तो दोस्तों जो ट्रेडिशनल आयरन हम लोग इस्तेमाल करते हैं उसके अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि उसको लगातार ऑन करके रखना पड़ता है, जिससे हमारा इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन काफ़ी ज़्यादा होता है। तो यहाँ पे दोस्तों हम एक आयरन डिज़ाइन करने वाले हैं। आयरन की खासियत यह होगी कि जब भी आपको उसकी ज़रूरत होगी आप केवल उसको तब ऑन करें और उसका इस्तेमाल करें और उसको बंद कर दें, जिससे आपकी इलेक्ट्रिसिटी सेव होगी। तो दोस्तों इसको डिज़ाइन करने के लिए सबसे पहले आपको एक ट्रांसफार्मर की ज़रूरत होगी। यह ट्रांसफार्मर हमारी 220 वोल्टेज को 4.5 वोल्टेज में कन्वर्ट कर देगा, लेकिन हमारे करंट को 20 एम्पीयर तक बढ़ा देगा, जिससे कि इसका हीट फैक्टर काफ़ी ज़्यादा होगा। और जब हम सोल्डर करने के लिए इसके दोनों तारों को अपनी पीसी पर ले जाएंगे तो करंट बहुत ज़्यादा होने की वजह से यह फौरन ही हमारे सोल्डर को पिघला देगा और हमारा जॉइंट लग जाएगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। और दोस्तों अगर आप इस तरह कमाल की वीडियो अपने ईमेल पर अपने मैसेज पर रिसीव करना चाहते हैं तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। अस्सलाम वालेकुम।